अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, वणक्कम। दोस्तों, मैं डॉक्टर इब्राहिम खान, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कॉफ, कोल्ड और कोरेज़ा के बारे में, क्योंकि सर्दियों का मौसम आ गया है और कॉफ कोल्ड प्रिवेंशन में कौन सी मेडिसिन लेना है और प्रिवेंशन टिप्स क्या क्या है, और सर्दी होने के बाद कौन सी मेडिसिन लेना है और खांसी होने के बाद कौन सी मेडिसिन लेना है, आज मैं इसके बारे में जानकारी दूंगा। दोस्तों, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में अक्सर हमारे बुज़ुर्ग और हमारे बच्चे इस सर्दी का शिकार होते हैं। किसी को खांसी होती है और किसी को सर्दी होती है, तो किसी के कान में दर्द होता है तो किसी के गले में दर्द होता है, और किसी की नाक बहती है तो किसी को सर में दर्द होता है। तो दोस्तों, इस सर्दी से बचने के लिए मैं आपको थोड़े प्रिवेंशन टिप्स बताऊंगा और प्रिवेंशन मेडिसिन बताऊंगा। तो दोस्तों, पहले हमको सर्दी आने के बाद वूलन के जो स्वेटर रहते हैं उसको पहनना है और सर के ऊपर टोपी लगाना है ताकि कान हमारे पूरे तरह से ढक सकें। और दोस्तों, हम खाना खाने से पहले अपने हाथ को साबुन से अच्छे तरीके से धो लें, क्योंकि ये सर्दी के मौसम में बैक्टीरियल इन्फेक्शन ज़्यादा होता है, इसलिए ये सब प्रॉब्लम आते हैं दोस्तों। और तीसरा जो है दोस्तों टिप ये है कि आप गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करें। जब सुबह उठते हैं तो 2 गिलास गर्म पानी लें ताकि आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़ सके, और जब आप रात को सोते हैं तो 2 गिलास गर्म पानी पिएं। ज़्यादातर गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करें। फ्रिज के जो आइटम आप खाते हैं फ्रिज में रख के, उस आइटम्स को पूरे तरीके से अवॉइड करें। तो ये थे दोस्तों चंद टिप्स। मैं अब मेडिसिन बताता हूँ दोस्तों आपको, कौन सी मेडिसिन प्रिवेंशन में इफ़ेक्टिव काम करती है। ये है दोस्तों इकिनेशिया एंगिस्टिफोलिया क्यू की मानी होती है मदर टिंचर, जिसको पानी में मिला के पिया जाता है। यह है दोस्तों सर्दी से बचने के लिए एकदम इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। और दूसरी वाली है दोस्तों बायो नंबर 5। अब मैं बताता हूं दोस्तों इन दोनों को कैसे लेना है, कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों, इकिनेशिया क्यू आपको लेना है 10 ड्रॉप्स हाफ कप वाटर में दिन में 3 बार, खाना खाने से आधा घंटा पहले लेना है दोस्तों। अगर बच्चे हैं 3 साल या 4 साल तो इनको देना है दोस्तों 5-5 ड्रॉप्स दिन में 3 बार, खाने से आधा घंटा पहले। और दोस्तों, बायो नंबर 5 खाने के बाद लेना है 4-4 गोली, और बच्चे हैं तो 2-2 गोली देना है दोस्तों। और ये गोली लेते वक्त आपकी ज़बान एकदम साफ़ रहना है, कुछ टेस्ट नहीं रहना है, और खाने के बाद एक 20 मिनट्स गैप मेंटेन करना है दोस्तों, तब जाके ये मेडिसिन बहुत फ़ायदा पहुंचाती है। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं सर्दी खांसी होने के बाद कौन सी मेडिसिन इफ़ेक्टिव है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों, ये है मेडिसिन नंबर 1 अकोनाइट निपेलस 30। और सर्दी के लिए नंबर 2 पे आती है दोस्तों कैलिबाइक्रोमिकम। मेरे पास 200 पावर की है दोस्तों, लेकिन आपको लेना है 30। और नंबर 3 पे आती है दोस्तों एलियम सिपा। मेरे पास 200 की है दोस्तों, लेकिन आपको लेना है 30।
और दोस्तों मेडिसिन नंबर 4 है बेल्लाडोना 30। ये 30 ही की है दोस्तों। ये रहे दोस्तों सर्दी के लिए। अब बताता हूँ दोस्तों खांसी के लिए। ये रही दोस्तों इपेकैक 200 की मेरे पास है, लेकिन आपको लेना है 30। और दूसरे पे आती है दोस्तों एंटीमोनियम टार्टारिकम, जिसे हम एंटीम टार्ट कहते हैं। ये 200 की है दोस्तों, लेकिन आपको लेना है 30 पावर। और दोस्तों ये है हेपर सल्फ 30, बहुत इफेक्टिव है दोस्तों खांसी के लिए। और नंबर 4 है दोस्तों खांसी के लिए बायो नंबर 6। ये गोली की शक्ल में आती है दोस्तों। बायो नंबर 6 कॉफ कोल्ड कैटरैक्ट। और दोस्तों अगर आपको फीवर आती है तो मैं ये देता हूँ दोस्तों पायरल ड्रॉप। डोमार्फ कंपनी की है दोस्तों, बहुत इफेक्टिव है फीवर के लिए और खांसी के लिए और सर्दी के लिए। बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों पायरल ड्रॉप। दोस्तों आप बाहर जाते हैं सर्दी में तो अचानक से आपको गले में दर्द आता है, तो बहुत इफेक्टिव है दोस्तों अकोनेट। अगर आप बाहर जाते हैं सर्दी में अचानक से नाक बहने लगती है तो बहुत इफेक्टिव है दोस्तों अकोनेट। अगर ठंडी की वजह से आपको अचानक से कान में दर्द आता है तो बहुत इफेक्टिव है दोस्तों अकोनेट। अगर आप सर्दी की वजह से आपको बॉडी पेन्स होते हैं तो बहुत इफेक्टिव है दोस्तों अकोनेट। अगर आपको सर्दी की वजह से सूखी खांसी आती है तो बहुत इफेक्टिव है दोस्तों अकोनेट। अगर आप फ़ैन डालते हैं तो फ़ौरन खांसी शुरू होती है, अगर फ़ैन बंद करते हैं तो खांसी बंद हो जाती है, तो बहुत इफेक्टिव है दोस्तों अकोनेट। तो ये था दोस्तों अकोनेट के फ़ायदे। अब बात करते हैं कैलीबाइट के बारे में। कैलीबाइट सर्दी के लिए बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। और ये पेशेंट जो कैलीबाइट का पेशेंट है, इस पेशेंट को सर्दी ज़रा बराबर भी नहीं जमती। ये ठंडी चीज़ों से दूर रहता है और ठंडी जगह से दूर रहता है। और जो गर्म चीज़ें हैं, जो गर्म जगह है, इसको बहुत पसंद आती है दोस्तों। और इसको बलगम ज़्यादा निकलता है दोस्तों कैलीबाइट पेशेंट को। और ये बलगम पीला या नीला कलर का रहता है और ज़्यादा जिगेट रहता है दोस्तों। ये एक कैलीबाइट का मेन सिम्टम है दोस्तों, इसको ज़रूर याद रखें। ये थे दोस्तों कैलीबाइट के सिम्टम्स। अब बात करेंगे दोस्तों एलियम सिपा के बारे में। दोस्तों एलियम सिपा बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है सर्दियों में। जिसकी नाक बहती है और उसके साथ साथ इसको खांसी होती है और गले में गुदगुदी होती है, इस गुदगुदी की वजह से खांसी आती है दोस्तों, और उस खांसी की वजह से आंखों में पानी निकल आता है दोस्तों। तो बहुत इफेक्टिव है दोस्तों एलियम सिपा। दोस्तों अब बात करते हैं बेल्लाडोना की। दोस्तों सर्दी के साथ साथ अगर आपको बॉडी पेन्स आते हैं तो बहुत इफेक्टिव है बेल्लाडोना। और सर्दी के साथ साथ आपको सर में दर्द आता है तो बहुत इफेक्टिव है दोस्तों बेल्लाडोना। और सर्दी के साथ साथ आपको फीवर आती है, बुखार आती है, तो बहुत इफेक्टिव है दोस्तों बेल्लाडोना। दोस्तों ये थे सर्दी के मेडिसिन। अब बात करेंगे दोस्तों
कफ की मेडिसिन के बारे में, तो नंबर 1 पे आती है दोस्तों इपेकात। इपेकात खांसी के साथ साथ अस्थमा को भी कम करती है। और जब हम पेशेंट को स्टेथोस्कोप लगाते हैं तो गर गर सी आवाज़ आती है दोस्तों, तो इस आवाज़ को भी ये कम करती है। जो बलगम बनता है, जो कफ बनता है, इसको भी ख़त्म करती है दोस्तों इपेकात। अब बात करते हैं एंटिमटाट की। एंटिमटाट का जो पेशेंट है दोस्तों, इसको खांसी के साथ साथ छाती और गले में कफ बना हुआ रहता है और एक खांस के बाहर निकालने की कोशिश करता रहता है, लेकिन वो कफ बाहर नहीं आता। तो ये मेन सिम्टम है दोस्तों एंटिमटाट का। और ब्रोंकाइटिस के केस में भी ये बहुत इफ़ेक्टिव है और एस्थमेटिक कंडीशन में भी ये बहुत इफ़ेक्टिव है दोस्तों एंटिमटाट। अब बात करते हैं हेपरसल्फ की। अगर ठंडा पानी पीने से आपको खांसी होती है, बहुत इफ़ेक्टिव है हेपरसल्फ। अगर कुछ ठंडा खाने से आपको खांसी आती है, बहुत इफ़ेक्टिव है हेपरसल्फ। अगर आपको खांसी के साथ साथ गले में कुछ चुभन होती है तो बहुत इफ़ेक्टिव है हेपरसल्फ। खांसी के साथ साथ अगर आपको टॉन्सिल्स है तो बहुत इफ़ेक्टिव है हेपरसल्फ। अगर खांसी के साथ साथ अगर आपको कुछ स्किन डिसीज़ है तो बहुत इफ़ेक्टिव है दोस्तों हेपरसल्फ। दोस्तों अब बात करेंगे होम्योपैथी मेडिसिन के डोसेस के बारे में। अगर आप बच्चों को 5 साल के अंदर वाले बच्चों को अगर आप दवाई देना चाहते हैं तो 6 CH में दीजिए दोस्तों, सुबह में 2 ड्रॉप और शाम में 2 ड्रॉप। अगर 5 साल के ऊपर उम्र है तो आप 30 दे सकते हैं दोस्तों, और 2 ड्रॉप सुबह में 2 ड्रॉप शाम में। दोस्तों ये दवाई लेने के 2 शक्लें होते हैं। नंबर 1 गोली की शक्ल में आती है दोस्तों, जिसको मैं जो दवाई दिखाया उस दवाई को गोली में मिला के दिया जाता है दोस्तों। अगर आप गोली की शक्ल में लेना चाहते हैं तो 10 से 12 गोली सुबह में और 10 से 12 गोली शाम में ले सकते हैं दोस्तों। अगर आप डायरेक्ट ड्रॉप लेना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों। तो ये है दोस्तों 30 ml की फाइल है, इसे इस तरीके से ओपन करना है और डायरेक्ट ज़बान के ऊपर 2 ड्रॉप इस तरीके से डालना है दोस्तों। सुबह में 2 ड्रॉप, शाम में 2 ड्रॉप लेना है। ये बहुत इफ़ेक्टिव रहेगी दोस्तों। तो ये थे दोस्तों होम्योपैथी मेडिसिन के डोसेस। दोस्तों मैं और 2 मेडिसिन आपको बताया था, बायो नंबर 5 और बायो नंबर 6, जो गोली की शक्ल में आते हैं। दोस्तों बायो नंबर 5 सर्दी के लिए बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन है और बायो नंबर 6 सर्दी के साथ साथ खांसी के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। इसको 4-4 गोली दिन में 3 बार लेना है दोस्तों खाने के बाद। अगर आपको ज़्यादा है तो 4 बार भी ले सकते हैं दोस्तों, कुछ प्रॉब्लम नहीं, कुछ साइड इफ़ेक्ट नहीं। अगर बच्चों को दे रहे हैं तो 2-2 गोली देना है दोस्तों, सुबह में, दोपहर में और शाम में। तो ये थे दोस्तों होम्योपैथी के मेडिसिन खांसी और सर्दी के लिए। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और पसंद भी आ गया होगा। दोस्तों मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़, जय हिंद।